दोस्तों, काफी लोग सूखी और पुरानी खांसी से परेशान हैं। खांसते वक्त गले में खराश की वजह से खून भी आ जाता है। आज मैं बताने जा रहा हूँ इससे कैसे छुटकारा पाएं, वो भी महज 4-5 दिनों में। इसके लिए कुछ आसान से घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करना होगा। सभी लोग हरसिंगार फूल के पौधे को तो जरूर जानते होंगे। इसके पत्ते छोटे और चौड़े टाइप्स होते हैं और फूल का कलर सफेद और फूल के पीछे का हिस्सा निकला भाग लाल होता है। इसी पेड़ से आपको 5-6 पत्ते तोड़कर उसे अच्छी तरह से साफ पानी से धो लेना है। फिर उसे 3 गिलास पानी में डालकर धीमी आंच पर चढ़ाकर छोड़ देना है। साथ ही उसमें काली तुलसी का 5 पत्ती भी धोकर डाल देना है। पानी जब सूखकर 1 गिलास बच जाए तो उसे अच्छी तरह से छान लें। फिर इसे हल्का गर्म पी लें। ऐसा 3 से 4 दिन करने पर ही आप देखेंगे कि आपकी पुरानी से पुरानी खांसी जादुई तरीके से गायब हो गई है।